भगवान, बाप रे बहुत दिक्कत है, बहुत। हाँ बच बच कर चलो सब लोग, बहुत खतरनाक रास्ता हो गया है। बारिश नहीं हुआ रहता तो सब अच्छा रहता। हाँ हाँ आराम से चलना, आराम से। बाप रे आराम से बच्चे, आराम से। हे भगवान, हे छठी मैया, सुनने नहीं रही है। अरे बाप रे, अरे सर की मैं तो